immunodeficiency defects of complement system. As we know that the phagocytic cells, they are the component of the innate immune system. Similarly, the complement system hai, that is also the component of the innate or non-specific immune system. Ab jab complement, these are the humoral molecules, or the you can say that the secretory molecules which are present inside the serum. So jab is system mein koi problem aayega, so that means that these proteins, they are being involved in fighting against the infection. So that's why it can lead toward a disease state, that is defective immune response, and that condition would be called as immunodeficiency state. Now coming toward, that means that in the complement system, as there are a number of proteins are being involved, means un proteins ko kya kehte hain, complement proteins. So jo complement proteins hain, agar unki amount, unka jo number hai, usme jo abnormality aa jaye, so that means that it would leads towards the immunodeficient state. For example, that is called as hypocomplementemia, means hypo means less or decrease, complement means complement protein, emia means inside the blood, means blood ke andar jo complement proteins hai unka level jab decrease ho jaye, uski deficiency ho jayegi, so that condition would be an immunodeficient state. Aur is case mein kyunki innate immune system involved hai, so that's why we can say that that is very critical. Okay, now such kind of problems or defects in the immune system, these are genetic abnormalities, means congenital hai, inherited hai, means parents say these problems, they are coming, means from parental sides. That's why these can be primary in nature, means primary immunodeficiency ki type hai, such kind of problems. Okay, so inherited defect kahan aa sakta hai? Wo defect hoga in the synthesis of the various complement proteins. Because we know that ke jo complement proteins hain, they are being synthesized by the liver. तो लिवर जब इन प्रोटीन्स को सिंथेसाइज करेगा, तो दैट मीन्स के देयर वुड बी सर्टन प्रॉब्लम, मीन्स कि डिफेक्टिव सिंथेसिस स्टार्ट हो जाए, डिक्रीज सिंथेसिस स्टार्ट हो जाए, या तो सिंथेसिस की डिक्रीज हो जाए, मीन्स उसमें कमी आ जाए, या जो प्रोटीन्स सिंथेसाइज हो रही हैं, दोज वुड बी डिफेक्टिव प्रोटीन्स, मीन्स दोज कांट बी एबल टू परफॉर्म इट्स फंक्शन. सो दीज आर द इनहेरिटेड डिफेक्ट्स, दैट्स व्हाई द प्राइमरी इम्यूनोडेफिशिएंसी. So the major defects is the synthesis of the C3, means jo complement protein mein jab hum dekhte hain ki jo complement system hai usme jitni bhi complement proteins ki activation ke pathways hain, jo three pathways like classical pathway, alternate pathway and the lectin pathway, so un tino pathway ne finally jo common pathway mein aana hai, to it has just to generate the component, very important component of the complement protein, that is C3, means number 3 complement protein. So ab jab complement protein 3 ki defective synthesis hogi due to defective C3 synthesis, means ek enzyme hai jo ke responsible hai for the synthesis of C3, to C3 kyunki it is the downstream molecule, to jo iske upstream molecules hain like C1 C2, अगर वो इफेक्टिवली यू कैन से दे आर नॉट गोइंग टू बी एक्टिव, क्योंकि जो अपस्ट्रीम मॉलिक्यूल्स हैं उन्होंने एक्टिव होने के बाद जो एक सब यूनिट बनाना है या जो कॉम्प्लेक्स बनाना है, उसने एज अ C3 सिंथेस और सिंथेस के तौर पर काम करना है. तो इसका मतलब है कि जो C3 सिंथेस है उसमें कोई डिफेक्ट आ रहा है, मींस जो अपस्ट्रीम मॉलिक्यूल्स हैं दे आर नॉट गोइंग टू बी एक्टिवेट इन सच अ मैनर कि वो डाउनस्ट्रीम जो एंजाइम है दैट इज बीइंग रिस्पॉन्सिबल फॉर द सिंथेसिस ऑफ C3 वो सिंथेसाइज कर सके, दैट इज C3 सिंथेस. ओके, एनदर इम्पॉर्टेंट प्रॉब्लम, मीन्स जब हम कॉम्प्लीमेंट प्रोटीन्स या कॉम्प्लीमेंट सिस्टम को देखते हैं, तो देयर आर सो मैनी रेगुलेटरी प्रोटीन्स आर ऑल्सो बींग इन्वॉल्व, लाइक फैक्टर एच एंड आई. अब जो फैक्टर एच और आई है, ये जो एक्सेसिव डिग्रेडेशन ऑफ कॉम्प्लीमेंट प्रोटीन 3 C3 की डिग्रेडेशन है, उसकी अनकंट्रोल्ड डिग्रेडेशन को कंट्रोल करता है, डैट मीन्स उसकी रेगुलेशन को कंट्रोल करता है, और ये प्रिवेंट करता है जो एक्सेसिव और एबनॉर्मल लाइसिस जो कि ऑटो इम्यूनिटी की तरफ ले जाती है कॉम्प्लीमेंट प्रोटीन्स को, इरिस्पेक्टिव के नॉन सेल्फ के साथ वो बाइंड करे. तो रेगुलेटरी प्रोटीन्स की डेफिशिएंसी इटसेल्फ
लीड्स टूवर्ड एन इम्यूनोडेफिशिएंसी स्टेट, जिसकी वजह से कॉम्प्लीमेंट प्रोटीन्स की जो डाउन स्ट्रीम प्रोटीन्स हैं जो कि रिस्पॉन्सिबल हैं फॉर कॉजिंग यू कैन से दैट द इफेक्टिव मॉलिक्यूल, उनकी सिंथेसिस नहीं हो पाएगी. ओके, नाउ द मेजॉरिटी ऑफ द कॉम्प्लीमेंट डेफिशिएंसी इज ऑटोसोमल रिसेसिव, मीन्स जेनेटिक परस्पेक्टिव के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम देखें तो जो जेनेटिक डिजीज़ हैं उनमें कुछ एक्स लिंक्ड हैं, कुछ ऑटोसोमल हैं. एक्स लिंक्ड जो कि सेक्स क्रोमोसोम से लिंक कर रही हैं, वाइल ऑटोसोमल जो कि ऑटोसोम्स जो कि नॉन सेक्स क्रोमोसोम्स हैं उनसे रिलेट करती हैं. और क्योंकि दे आर रिसेसिव मीन्स उनके अंदर एक्सप्रेशन एज सच वैसी नहीं है जैसी डोमिनेंट में होती है, तो डैट मीन्स वो रिसेसिव स्टेट में है. सो सच काइंड ऑफ कॉम्प्लीमेंट डेफिशिएंसी इज कंसिडर्ड एज अ ऑटोसोमल रिसेसिव डिजीजेस. सो इनहेरिटेड हैं, जेनेटिक डिफेक्ट्स हैं जो कि आगे इंडिविजुअल जो ऑफ स्प्रिंग्स में ट्रांसमिट होते हैं. ओके, द वेरी इंपॉर्टेंट डेफिशिएंसी ऑफ द कॉम्प्लीमेंट प्रोटीन इज प्रोपर्डिन डेफिशिएंसी, दैट इज अनदर इंपॉर्टेंट रेगुलेटरी प्रोटीन. दिस इज द एक्स लिंक इनहेरिटेंस, मीन्स मेजॉरिटी जो है कॉम्प्लीमेंट प्रोटीन्स की डेफिशिएंसी की वो ऑटोसोमल रिसेसिव हैं इन नेचर, लेकिन जो प्रोपर्डिन डेफिशिएंसी है दिस इज द ओनली वन दैट इज एक्स लिंक्ड, मीन्स जो कि एक्स क्रोमोसोम या सेक्स क्रोमोसोम लिंक्ड है. सो इट कैन बी. ओके, देयर इज अनदर इम्पॉर्टेंट प्रोटीन, यू कैन से डेट दी MBL मीन्स मैनोज बाइंडिंग लैक्टिन्स, जो कि लैक्टिन पाथवे में इन्वॉल्व है रिगार्डिंग टू कम्प्लीमेंट एक्टिवेशन, उसकी डेफिशिएंसी कैन बी बोथ, वो ऑटोसोमल रिसेसिव भी हो सकती है, वो एक्स लिंक भी हो सकती है. सो दिस इज अ स्पेशल. सो एज अ रिजल्ट वट वुड हैपन, डैट मीन्स दी रिकरेंट बैक्टीरियल इन्फेक्शंस, पर्टिकुलरली जो ग्रैम पॉजिटिव और ग्रैम नेगेटिव बैक्टीरिया हैं उनके रिकरेंट बैक्टीरियल इन्फेक्शंस जो हैं दे आर बीइंग रिस्पॉन्सिबल फॉर सच काइंड ऑफ इम्यूनोडेफिशिएंट स्टेट जिसमें कॉम्प्लीमेंट डेफिशिएंसी होगी. और वो कौन से बैक्टीरिया हैं, जैसे ग्रैम नेगेटिव में नाइसीरिया, नाइसीरिया इज वेरी इंपॉर्टेंट ग्रैम नेगेटिव बैक्टीरिया जो कि इन्वॉल्व है इन मल्टीपल इन्फेक्शंस जैसे मेनिनजाइटिस और इट कैन बी यू कैन से डैट अदर सॉफ्ट टिश्यू इन्फेक्शंस. सो इसी तरह स्ट्रेप्टोकोकस, जो स्ट्रेप्टोकोकस हैं जैसे स्ट्रेप्टोकोकस निमोनी जो कि निमोनिया कॉज करता है स्ट्रेप्टोकोकस इन्फेक्शन. सो सच काइंड ऑफ इन्फेक्शन दे आर मोर कॉमन इन दीज कंडीशन इन दीज इम्यूनोडेफिशिएंट स्टेट जिसमें कॉम्प्लीमेंट की डेफिशिएंसी हो रही है. ओके, अब एज अ रिजल्ट ऑफ कॉम्प्लीमेंट डेफिशिएंसी यू कैन से रेड और एज अ रिजल्ट ऑफ डेफिशिएंसी ऑफ द रेगुलेटरी प्रोटीन्स ऑफ द कॉम्प्लीमेंट सिस्टम, तो उसकी वजह से देयर कैन बी द पोटेंशियल प्रॉब्लम, मींस उसमें ऑटो इम्यून डिसऑर्डर्स भी हो सकते हैं. ऑटो इम्यून डिसऑर्डर्स जो कि जिसमें इम्यून सिस्टम सेल्फ एंटीजन को रिकग्नाइज कर लेता है, मीन्स सेल्फ एंटीजन के अगेंस्ट इम्यून रिस्पॉन्स जनरेट करता है, दोज कंडीशंस आर कॉल्ड एज ऑटो इम्यून डिसऑर्डर्स. फॉर एग्जांपल सिस्टेमिक लूपस एरिथेमेटोसिस जिसे SLE भी कहा जाता है, और वास्कुलाइटिस मीन्स जो ब्लड वेसल्स है उनकी इन्फ्लेमेटरी स्टेट को वास्कुलाइटिस कहते हैं. सो सच काइंड ऑफ ऑटो इम्यून डिजीजेस दीज आर बीइंग रिस्पॉन्सिबल फॉर द डेफिशिएंसी ऑफ कॉम्प्लीमेंट प्रोटीन्स, पर्टिकुलरली द रेगुलेटरी प्रोटीन्स ऑफ द कॉम्प्लीमेंट सिस्टम. सो फ्रॉम दिस डिस्कशन वी इट इज एपरेंट के जो कॉम्प्लीमेंट प्रोटीन्स हैं उन प्रोटीन्स का इम्यून सिस्टम में बहुत इम्पॉर्टेंट रोल है, और अगर उनकी डेफिशिएंसी होगी तो इंडिविजुअल्स आर कंसिडर एज इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज इंडिविजुअल्स और दे आर मोर प्रोन टूवर्ड्स सो मैनी काइंड ऑफ इन्फेक्शन, एंड सच काइंड ऑफ स्टेट इज कॉल्ड एज इम्यूनो डेफिशेंट स्टेट.